नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम जूफा का शरबत के बारे में चर्चा करेंगे। जूफा का शरबत सभी प्रकार की खांसी में, विशेषतः वात और पित्त प्रधान खांसी में इसका विशेष प्रयोग होता है। इससे छाती में जमा हुआ कफ ढीला होकर खांसने के साथ ही तुरंत गिर जाता है। श्वास रोग में भी यह उत्तम लाभकारी है। जूफा का शरबत मुनक्का, उन्नाव, सपिस्ता, अंजीर, वेक शोषण, मुलैठी, सौंफ की जड़, वेक करफस, जूफा, हंसराज, बिहीदाना, अनीसून, सौंफ, जौ छिले हुए, अलसी, जटामासी, गाजवान, खत्मी के बीज आदि के मिश्रण के साथ चीनी मिलाकर बनाया जाता है। जूफा का शरबत 1 से 2 तोला तक उतना ही जल में मिलाकर दिन में 2 बार उपयोग करने से अत्यंत लाभ करता है। जूफा का शरबत आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।